हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय चैनल। आज के वीडियो में मैं बताऊंगी आप लोगों से कि कोल्ड एंड कफ से आप रिलीफ कैसे पाए। मैं घरेलू उपाय बताऊंगी आप सभी लोगों को। तो उसके लिए हमें 2 इंग्रेडिएंट्स चाहिए जो हमारे घर में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है ये मस्टर्ड ऑयल और दूसरा मैंने लिया है ये गार्लिक। तो ये 2 इंग्रेडिएंट्स से मैं एक उपाय आप लोग को बताऊंगी जो आपको इंस्टेंट रिलीफ देगा कोल्ड एंड कफ से। जैसे कि आप लोग मेरे आवाज़ से जान सकते हैं कि मुझे भी कोल्ड हुआ है, कफ हुआ है। तो चलिए, इसलिए मैं सोची कि ये तरीका आप लोगों से शेयर करूँगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, और अच्छा लगे तो आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमें सबसे पहले मस्टर्ड ऑयल लेना है। इसका क्वांटिटी आप अपने अनुसार रखें, ज़्यादा या कम। एंड उस पर आप गार्लिक 4-5 गार्लिक को डाल दें। गार्लिक को हल्का सा आप हल्का मैश कर लें एंड उसके बाद डालें, और इसे हमें हीट करनी है। इसे हाई फ्लेम में हीट करनी है। ये देख रहे हैं आप लोग, ये हीट होना स्टार्ट हो गए हैं, धुआं भी निकलने लग गए हैं। जैसे ही धुआं निकले उसके थोड़े देर बाद आप इसे ऑफ़ कर दीजिएगा। तो अब इसे हम ऑफ़ कर देंगे और इसे हल्का ठंडा होने के लिए आप छोड़ देंगे। फिर जैसे ही आप इसे देखेंगे कि हाँ ये हल्का ठंडा हो चुका है एंड हल्का गर्म है, तो उसे आप लगाएंगे। इसे हम नेक पे, नोज़ पे और हम फुट पे लगा सकते हैं। आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगी। कोल्ड या कफ है, इसे अच्छा से लगाते हुए रब कीजिएगा आप अपने नोज़ में, नेक में। एटलीस्ट 5 से 10 मिनट आप ऐसे मसाज कीजिए, इससे रब कीजिए। ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही बेनिफिशियल है गाइस। आपका कोल्ड कफ में इंस्टेंट रिलीफ देती है। इसे दिन में आप 2-3 बार लगा सकते हैं। हाथों में भी लगा सकते हैं। विंटर में हमारे हाथ भी ठंड हो जाती है तो हम हाथ में भी इसे लगा सकते हैं। तो गाइस, आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।